डिस्क में से आवाज़ आती है चूँ चूँ की, क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहली जो गलती है वो है लापरवाही। लापरवाही देख लेते हैं किस तरह की हुई है। डिस्क पैड ख़त्म भी हुआ, फिर भी चलाए गए चूँ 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 चूँ। इसकी डिस्क प्लेट भी ख़राब हो, पैड भी हो गए ख़राब। अब इसको चेंज करते हैं, कैसे चेंज होंगे वो आपको दिखाने वाला हूँ। ये इसकी डिस्क प्लेट देखो, आधी तो यहीं पे ख़त्म हो गई है। डिस्क पैड देखो कैसे पूरे प्लेन हो गए हैं। सबसे पहले टायर खोल लेते हैं। डिस्क की प्लेट खोलने से पहले ये ABS की प्लेट के बोल्ट हैं 3, इसको ओपन कर लेना है स्टार निकी की हेल्प से। ये तीनों इजी ओपन हो जाता है। 6 नंबर के हैं जो हैं थोड़े मुश्किल से ओपन होते हैं, पर वो भी थोड़े हीट करके ओपन हो जाते हैं। ये प्लेट बाहर आ गई है। प्लेट का भी ध्यान रखना है, जिस तरीके से खोली उस तरीके से फिट कर देना तो अच्छा है। इसकी डिस्क प्लेट निकाल लेनी है। मैंने लूज़ करके रखे हैं, पर ये इजी ओपन नहीं होते हैं, मैं आपको फिर कह रहा हूँ। ये ओपन करने के लिए या तो इसको हीट कराओ या तो इसके ऊपर काफ़ी ज़ोर लगाओ, चोट मारो, फिर ओपन होते हैं। ये तीनों ओपन हो गए हैं। अब इसकी डिस्क की प्लेट डाल देते हैं, वो भी न्यू। ये न्यू प्लेट है 3.5 mm। इस तरीके से रख के यहाँ पे जिस साइड लिखा हुआ ना 3.5 mm, ये फ्रंट की साइड आएगा। ये देखो यहाँ पे कट भी बने हुए हैं, भूलने की बिल्कुल नहीं ज़रूरत। 6 नंबर एलगी के बोल्ट हैं, पहले इसको ही टाइट करना है, फिर उसके बाद ABS की प्लेट लगानी है। ये होगा टाइट, इतनी ही टाइट करनी है, ज़्यादा नहीं करनी। अब ABS की प्लेट लगा लेते हैं। ये हो गए तीनों टाइट। अब इसका व्हील फिट कर लेते हैं, इसका टायर फिट कर लेते हैं। दो बुश होते हैं इसमें, छोटा बुश इस साइड का होता है, बड़ा बुश उस साइड का होता है। ये प्यार से ऐसे एक्सेल बाहर आ जाएगा। इसकी वाशर लगा लेनी है, ये इसका बोल्ट लगा लेना है।
इसको हल्का ही अभी ऐसे ही रहने देते हैं। 19 नंबर का मेन बोल्ट टाइट कर लेते हैं पूरा प्रॉपर। ये हमारी डिस्क प्लेट हो गई है कंप्लीट। ये होगा हमारा मेन बोल्ट पूरा टाइट। ये इसकी डिस्क प्लेट पूरी फिक्स होगी। तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देते रहेंगे। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको डिस्क पैड की फिटिंग की वीडियो चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दिया, आप जाके देख सकते हो।